स्वागत है मेरे नए टेक्नीशियन भाइयों आपका एक नई वीडियो में। दोस्तों, ये एक 1440 आरपीएम की मोटर है, 4 पोल की है। हमारे जो मोटर वाइंडर भाई होते हैं वो एक चीज़ से बहुत परेशान रहते हैं कि मोटर बनाने के बाद डाटा वगैरह सब कुछ सही डाल दिया, लेकिन मोटर बहुत गर्म हो रही है, हीट बहुत हो रही है। तो उसका बहुत सारे कारण होते हैं, कैपेसिटर होता है, क्लच होता है, लेकिन एक कारण मैं आपको बताऊं कि ये भी हो सकता है जो मुझे इस मोटर में दिखाई दिया। तो हमारे मोटर बाइंडर भाई क्या करते हैं कि जब डाटा मोटर काटते हैं तो उसका डाटा निकालने के लिए उसका देखते हैं रनिंग कितने तारों से बनी हुई है और स्टार्टिंग कितने तारों से बनी हुई है, रनिंग का गेज क्या है, स्टार्टिंग का गेज क्या है। देखो दोस्तों, इस मोटर में देखो, इसकी इसकी रनिंग की, ये रनिंग के 4 सेट रनिंग के हैं और दो, ये 4 सेट स्टार्टिंग के हैं। तो 2 सेट इसके स्टार्टिंग के, एक 6, एक 8, एक 10, यानी कि 3-3 कॉइल के सेट हैं आमने सामने के, और 2 सेट आमने सामने के 2-2 कॉइल के सेट हैं, एक 6 और एक 8, ये दोनों 2-2 कॉइल के सेट हैं। ये तो कई मोटरों में ऐसा होता है। ये हीट होने का कारण नहीं है। हीट होने का कारण क्या है? हमारा जो मोटर वाइंडर भाई होता है वो क्या करता है, जब आप नए नए होंगे दोस्तों तो आप क्या करोगे, रनिंग के 3 तार काटोगे, ये 3 से, और इसका डाटा ले लोगे। आप स्टार्टिंग का ये काटोगे और इसका डाटा ले लोगे। यहीं पे आप मिस्टेक करते हैं। देखो दोस्तों, इसका डाटा देखो, इसका रनिंग का है HWG19, FWG19, HWG19, ये 3 19 से बनी हुई है रनिंग में। और स्टार्टिंग में ये जो 3 का सेट है, एक 6, एक 8, एक 10, HWG22, 22.5, HWG 22.5 से बनी हुई है। और जो 2-2 का सेट है वो देखो, एक 6 और एक 8, यानी कि ये जो 2-2 का सेट है ये बना हुआ है दोस्तों, देखो 22 + 22। अगर हम एक ही को नोट करते अगर हम एक ही को नोट करते तो हम इसमें भी 22.5 डालते और हमारी मोटर हीट होने लग जाती है, हमारी मोटर में एम्पियर में डिफरेंस आ जाता। तो हमारे टेक्नीशियन भाई क्या करते हैं, जो नए नए होते हैं दोस्तों, वो सीधा इन 2 को काटते हैं। और देखो दोस्तों, कमाल की बात एक और है। दूसरा जो सबसे बड़ा रीज़न है दोस्तों वो ये है, देखो ये सबसे बड़ा रीज़न है। हमारे जो मोटर वाइंडर भाई, अगर आपके सामने कभी भी कोई बनी हुई मोटर, किसी के हाथ की बनी हुई मोटर आए तो उसको बहुत ही बारीकी से देखें। इस मोटर वाइंडर भाई ने क्या किया है, ये HWG19 है, ये देखिए, ये HWG19 है, लेकिन इसने इसके आगे, इसके पास 19 नहीं रहा होगा, इसने इसको 20 से बना दिया। तो जब जब हमने इनको काटा कनेक्शन, ये डाटा निकालने के लिए, तो हमें 2 19 और एक 20 मिला। लेकिन मेरी आदत है दोस्तों, मैं